मेरा ख्याल था कि शाम होने से पहले अपने गांव पहुंच जाऊंगा, मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। रास्ते में एक सुनसान जगह बस अचानक खराब हो गई। ड्राइवर और उसके मददगार ने पहले खुद ही बस ठीक करने की कोशिश की, लेकिन जब नाकाम रहे तो मददगार को करीबी कस्बे से मैकेनिक बुलाने भेज दिया गया। मैकेनिक आया तो बस ठीक होते होते शाम ढल चुकी थी। जब मैं अपनी मंजिल पर बस से उतरा तो रात का गहरा अंधेरा फैल चुका था। गांव तक पहुंचने के लिए मुझे एक कच्चे रास्ते पर तकरीबन 3 किलोमीटर पैदल चलना था। मैं बड़ी सड़क छोड़कर इस सुनसान रास्ते पर चल पड़ा। इस वक्त आसमान पर न चांद था न उसकी चांदनी, बस सितारों की मध्यम टिमटिमाहट थी जिसने माहौल को और भी पुरअसरार बना दिया था। ये मेरी जिंदगी का पहला मौका था कि मैं रात के सन्नाटे में अकेला सफर कर रहा था। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और खामोशी में दिल की धड़कन साफ सुनाई दे रही थी। अभी मैं थोड़ा ही आगे बढ़ा था कि अचानक एक उल्लू मेरे ऐन सर के ऊपर से फड़फड़ाता हुआ एक दरख्त से उड़कर दूसरे दरख्त पर जा बैठा। उसकी खौफनाक आवाज ने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। मैं घबराकर इधर-उधर देखने लगा। इसी लम्हे झाड़ियों में सरसराहट हुई। मैं चौंक गया। घनी झाड़ियों के पीछे किसी के खड़े होने का गुमान हुआ। खौफ के मारे मैं पीछे हटा तो किसी चीज से टकरा गया और मेरे मुंह से चीख निकल गई। मुड़कर देखा तो वो एक दरख्त था, मगर बदहवासी में मुझे उसके पीछे भी एक हयावला सा नजर आया। जैसे ही मैं पीछे हटा वो साया मेरी तरफ बढ़ता महसूस हुआ। मैं जान बचाकर भागा। अंधाधुंध दौड़ता रहा, मगर अचानक रुक गया। एक लंबा तड़ंगा भूत मेरा रास्ता रोके खड़ा था। मैं पीछे हटा तो झाड़ियों में से किसी ने मुझे पकड़ने की कोशिश की। मैं चीखता हुआ वहां से भागा। अजीबोगरीब आवाजें और सरसराहटें मेरा पीछा कर रही थीं। दौड़ते हुए अचानक मेरी नजर एक चुड़ैल पर पड़ी जो बाल खोले दरख्त से उल्टी लटकी हुई थी। अंधेरे में उसकी आंखें इंगारों की तरह दहक रही थीं। वो मुझ पर झपटी तो मैं चीखता हुआ सड़क छोड़कर खेतों में जा घुसा। फसलों और झाड़ियों को फलांगता हुआ भागता रहा कि अचानक मेरे कदमों तले से जमीन खिसक गई और मैं मुंह के बल एक जोहड़ में जा गिरा। कीचड़ से भरे इस जौर से बड़ी मुश्किल से बाहर निकला। कीचड़ और मिट्टी में लथपथ होकर अब मैं खुद भी किसी भूत से कम न लग रहा था। सर्दी से मेरी कपकपी छूट गई थी, उस खौफ से कि